इसकी जो बैक सीट्स है ना, उनमें बैठने के लिए और आगे पीछे मूव करने के लिए बड़ी अच्छी जगह बनाई हुई है। नॉट लाइक मतलब बुलान या मतलब एवरी कि आपको सीटें फोल्ड करनी पड़ती हैं, आराम से उतरो, आराम से बैठो। और मुझे तो लगता है ये 7 सीटर से ज्यादा ही लगती है अगर आप इसको कॉन्फ़िगर करो अपनी मर्जी से। अभी तो उन्होंने तीन सीटें पीछे दी हुई हैं, उसके पीछे 2 सीटें हैं और फिर ये 2 सीटें, कितने हो गए? 7 सीटें हो गई। 7 सीटें हो गई। लेकिन इसको कॉन्फ़िगर करते हो मैं कहता हूँ ये तकरीबन 8-9 बंदे बिठा सकती है कंफर्टेबली बिठा सकती है। अब इसमें क्या है ना, अब मैंने ना एवरी देखी, जब ये लेने के बाद जो है ना मैंने एवरी देखी, अब एवरी की बैक सीट ये वाली नहीं है, एवरी की वो बेंच सीट्स है, बिल्कुल वो बेंच वाली है, वो इस तरह वाली। मैंने देखा, मैंने कहा एवरी में भी इस तरह की सीटें आती हैं। फिर मैंने बोला, मैंने कहा नहीं यार, फिर ये ठीक है।